सिर्फ एक पेड़ के पीछे इतनी बड़ी लड़ाई हो गई। वैसे भी हम सिख लोग क्रिसमस नहीं मनाते। वो तो मुझे स्कूल वालों ने बोला था कि क्रिसमस में कुछ बना लाना। तो रात के 11 बजे मैं अपने फ्रिज का गत्ता उठा के लंबे लंबे 7 ट्रायंगल काट लेता हूँ। फिर ये काली बिजली वाली टेप लेके सभी ट्रायंगल को सपोर्ट देने के लिए थोड़ा सा जोड़ दिया। और ये सारे चोचलेपन क्रिश्चियन स्कूल वाली कराते हैं। और इधर बेस को मजबूत करने के लिए मैंने चारों तरफ टेप घुमा दी। बाद में ये हरी वाली माला को लेके मैंने इसको कवर कर दिया। लेकिन फिर प्रॉब्लम आ गई, माला हमारी खत्म हो गई। तो कटर से नीचे वाला पार्ट काट के ये बड़ा कार्डबोर्ड वाला सर्कल इसके बेस के नीचे लगा दिया। और ये काले लिफाफे के अंदर जो स्टार पड़ा था उसको मैंने इसके ऊपर लगा दिया। लेकिन बाद में पड़ गया इतना सारा। तो अगले दिन मैंने लाइट लगा दी और कागज की बॉल बना के जिसको मैंने गिफ्ट रैप के साथ कवर किया था और रूई के साथ डेकोरेट कर दिया। वैसे बनाया मैंने 2 साल पहले था और क्रिसमस की जगह हम सिर्फ गुरुद्वारे ही जाते हैं।